बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम चिकन समोसा तैयार कर रहे हैं। समोसा पट्टी तैयार करने के लिए हमें मैदा 1 प्याली, नमक हस्बे जायका, ऑयल 2 टेबलस्पून और नीम गर्म पानी चाहिए होगा। अब हम मैदे को ऐड कर लेंगे। अब हम इसके अंदर ऑयल डाल देंगे और अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद इसके अंदर नमक ऐड करेंगे। डो को 10 मिनट के लिए सेट होने के लिए छोड़ देंगे और अब हम समोसे की फिलिंग के लिए मटेरियल को तैयार कर लेंगे। जिसके लिए चिकन 1 पाव, आलू 1 पाव, टमाटो पेस्ट, हरी मिर्चें 2, नमक 1 टेबलस्पून, रेड मिर्च 1/2 टेबलस्पून, ब्लैक पेपर अकॉर्डिंग टू टेस्ट, हल्दी 1/2 टेबलस्पून, गरम मसाला 1 टेबलस्पून, अदरक लहसुन का पेस्ट, हरा धनिया, सफ़ेद सिरका, चिली सॉस, सोया सॉस। अब हम पैन में ऑयल डाल देंगे और गरम होने के लिए छोड़ देंगे। हो चुका है। अब इसके अंदर हम अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और इसको हल्का ब्राउन होने देंगे। अब अदरक लहसुन का पेस्ट हल्का हल्का ब्राउन हो गया। इसके अंदर चिकन ऐड कर लेंगे। चिकन को हल्का हल्का फ्राई कर लेंगे और इसके अंदर मसाले ऐड कर लेंगे। मिक्स कर लेंगे। मिक्स हो चुका है। अब हम इसके अंदर टमाटो का पेस्ट डाल देंगे। इसके अंदर अब आलू ऐड करेंगे और अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अब हम इसको गलने के लिए छोड़ देंगे। अब हम इसको चेक करते हैं कि आलू हुए हैं या नहीं। आलू तकरीबन हो गए हैं। अब हम इसके अंदर सिरका ऐड करेंगे, चिली सॉस, सोया सॉस। अब और अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इसके अंदर धनिया ऐड कर लेंगे। हमारा मटेरियल तैयार है। अब हम इसको मैश कर लेंगे और एक बोल के अंदर निकाल लेंगे।
समोसा पट्टी की डो हमने तैयार करके रखी थी, तकरीबन सेट हो गई है। अब हम इसके छोटे छोटे पेड़े बना लेंगे। अब हम इसको बेल लेंगे। अब मैं इन सब को बेलने के बाद अब ये समोसा पट्टी तैयार हो रही है। समोसा पट्टी के अंदर मटेरियल को ऐड कर रहे हैं। देन हम इसको बंद करेंगे। अक्सर लोगों को इसको बंद करने का तरीका नहीं आता। साइडों पे हम ये इसका लिक्विड लगा लेंगे जो हमने बंद करने के लिए तैयार किया है। अब हम इस तरह से इसको अच्छी तरह प्रेस कर देंगे। हम इसको अच्छी तरह से प्रेस करके बंद कर दें। देन ये फोर्क की मदद से हमने डिज़ाइन बना लिया। ये हमारा समोसा तैयार है। ये हमारे समोसे तैयार हैं। हमारे समोसे तैयार हैं। अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। फ्राई के लिए हमने ऑयल डाल के कढ़ाई में रख लिए। गर्म होने के लिए हम इसको छोड़ देंगे। इसके अंदर समोसे डाल लेंगे। ऑयल गर्म हो चुका है। जब इनका कलर लाइट ब्राउन हो जाएगा तब हम इनको निकाल लेंगे। अब ब्राउन हो गए हैं, हम इनको निकाल लेंगे। हमारे समोसे ये तैयार हैं। इनको पुदीने की चटनी के साथ सर्व करेंगे। उम्मीद है कि मेरी वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी।